सूरत हाल ऐसी है कि 2010 जो एक बहुत बड़ा रायसेन के अंदर जब फ्लड आया था वो बहुत बड़ा हम सानिया समझते थे, लेकिन जो अभी तक रिपोर्ट्स आ रही हैं ये 2010 से भी बड़ा इस वक्त फ्लड्स की वजह से पाकिस्तान में सानिया है। और फिर से मैं कह रहा हूँ सारा इलाका जो दरियाए इंडस के राइट साइड पे है, पहाड़ियों पर बारिश हुई, अफगानिस्तान